हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि iOS कीबोर्ड ऑन एंड्रॉइड विद न्यू iOS इमोज एंड साउंड ऑन की फ्रेज। सो यहाँ पे जो आपको सबसे पहले iOS इमोज की सभी न्यू इमोज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो सभी न्यू इमोज आपको आईफोन के मिलेंगे। तो चलो देखते हैं इसे किसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पे आना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले सर्च करना है जेड अराइचर यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ और इसको आपको इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में, क्योंकि यहाँ पे फाइल एक्सेप्ट करने के लिए आपको लगेगा। उसके बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ जाना है। जो भी इस वीडियो होगी उसके भी डिस्क्रिप्शन में आना है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डाउनलोडिंग करके कुछ ऐसा लिखा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप हमारे ब्लॉग और साइट के इस वेबसाइट पे आ जाओगे। तो वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूँ। यहाँ पे लिंक की क्लिक करने के बाद ये देख सकते हो iOS कीबोर्ड फॉर एंड्रॉइड ऐसा कुछ लिखा आएगा। तो रीड मोर पे क्लिक कर देना है। रीड मोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर देना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड लिंक। तो डाउनलोड लिंक पे क्लिक कर देना है iOS कीबोर्ड लिंक पे। इस पे क्लिक करने के बाद आप सीधा ही डाउनलोड लिंक पे पहुंच जाओगे। तो यहाँ से आपको फाइल को डाउनलोड कर लेना है। फाइल को डाउनलोड करने के बाद तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फाइल भी डाउनलोड कर लिए। तो डाउनलोड करने के बाद आपको बैक लेना है और अपने जेड ऐप में जाना है। तो जेड ऐप में जाने के बाद यहाँ पे आपको जहाँ पे अपनी फाइल डाउनलोड की है तो वहाँ पे चले जाना है। तो मैंने सिंपली डाउनलोड में फाइल डाउनलोड की है तो यहाँ पे जाना है और जाने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि iOS कीबोर्ड बाय CST। इस पर क्लिक कर देना है और एग्जैक्ट हियर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड लगेगा। तो पासवर्ड वीडियो में बता दिया है मैंने, वहाँ से आप पासवर्ड को यहाँ पे डाल के एग्जैक्ट करना और एग्जैक्ट करने के बाद आप ऐप को इंस्टॉल कर देना। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सिंपली सबसे पहले आपको यहाँ पे लैंग्वेज पे जाना है और लैंग्वेज आपकी जो भी आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है तो यहाँ पे लैंग्वेज आपको ऑन करना है। ऑन करने के बाद थीम पे जाना। थीम पे जाने के बाद यहाँ पे आपको जो भी यहाँ पे आपको थीम रख लेनी है तो यहाँ पे रख लेना। मैंने लाइट iOS 16 रखी है तो आप जो भी रखना है वो रख सकते हो। और टाइपिंग पे जाने के बाद यहाँ पे ऑटो करेक्ट ऑन करना है, ऑटो कैपिटलाइज ऑन करना है। तो जो भी आपको ऑन करना है वो आप कर सकते हो। उसके बाद इमोजी पे जाना है। मेन काम यहाँ पे है इमोजी को इमोज प्रेडिक्शन एंड डिटेक्ट इमेज प्रेडिक्शन, इस दोनों ऑप्शन को ऑन करना है। इन दोनों ऑप्शन को ऑन करने के बाद आपको बैक लेना है और यहाँ पे आपको लेआउट एंड कीज भी इस पे क्लिक कर देना है और आपको एडजस्ट साइज पे क्लिक कर देना है। और आपको जितना भी कीबोर्ड का साइज रखना है उतना आप कीबोर्ड का साइज रख सकते हो। इतना कीबोर्ड का साइज चाहिए आपको रख सकने के बाद यहाँ पे आपको बैक लेना है और आपको टेस्ट कर देता हूँ मैं कि यहाँ पे वर्क करता है या नहीं। तो सिंपली आप किसी भी ऐप में आ जाना और टाइप करने के बाद ये देख सकते हो आप सभी iOS की इमोज आ जाएगी आपके, तो दिख जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।